हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे आवड़ा का हलवा। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये शुगर पेशेंट के लिए ख़ास तौर पे है। इसके लिए हमने यहाँ पे आवड़ा लिया है। इसको हम एक प्रेशर कुकर में डालेंगे, उसमें पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद इसमें हम 3 सीटी लगा लेंगे। 3 सीटी लगाने के बाद इसको हम चेक करेंगे। ये बिल्कुल बहुत अच्छा तरीक़े से पक चुका है। इसको ठंडा होने के बाद सारे बीज को अलग कर लेंगे, इसमें से निकाल के हम सारे बीज हम अलग कर लिए हैं। इसके बाद हम इसको बढ़िया तरीके से महीन मैश करेंगे। बिल्कुल ही बारीक पूरी महीन मैश करना है। मैश करने के बाद एक बाउल में निकाल लेंगे। हलवा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे गुड़ लिया है, महीन कूटा हुआ गुड़। उसके बाद मैंने यहाँ पे खजूर, अदरक और थोड़ी सी किशमिश। खजूर को हम बारीक तोड़ लेंगे। तोड़ने के बाद यहाँ पे मैंने इलायची और लौंग लिया है, इसको भी कूट लेंगे। उसके बाद अदरक को हम महीन घस लेंगे। एक कढ़ाई में हम 3 से 4 चम्मच घी डालेंगे। घी को बढ़िया से गर्म हो जाने के बाद इसके बाद हमें जो हमने आवड़ा का महीन पेस्ट तैयार किया है उसको डालना है। डालने के बाद अच्छे तरीके से मिक्स करना है। पूरा बढ़िया से इसको हमको भूनना है, बहुत ही अच्छे से भूनना है। भूनने के बाद इसका कलर थोड़ा चेंज हो जाए, फिर इसमें हम अदरक का जो कद्दूकस किए हैं उसको डालना है। उसके बाद फिर इसको हमको अच्छे तरीके से मिक्स करना है। इसके बाद हमें इसमें गुड़ ऐड करना है। गुड़ ऐड करने के बाद इसको बढ़िया से फिर मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद अच्छे तरीके से पूरा भूनना है। भूनने के बाद इसमें हम थोड़ी काली मिर्च को कूट लेंगे। पूरा महीन कूटना है। काली मिर्च, लौंग, इलायची जो कूटे हैं उसको ऐड करना है। ऐड करने के बाद फिर अच्छे से मिक्स करना है। फिर हमको इसमें खजूर ऐड करना है, जो कूट के रखे हैं खजूर उसको ऐड करना है। उसके बाद बढ़िया से चारों तरफ से मिक्स करना है। इसका कलर अब पूरा चेंज हो चुका है। अब इसको हम एक बाउल में निकाल लेंगे। निकालने के बाद उसमें हम थोड़ा थोड़ा किशमिश डाल देंगे। एक डब्बा में इसको हम स्टोर करके रख सकते हैं। रोज़ाना सुबह सुबह 1-1 चम्मच हम सबको दे सकते हैं। खासकर शुगर पेशेंट को ज़रूर दें। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज़।